हेलो एवरीवन, मैं अमन गिरी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल कम्पीट एंड क्रैक में स्वागत करता हूं। कल यानी कि 4 तारीख को थर्ड शिफ्ट में मेरा टाइपिंग था, तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि मैंने कैसे टाइपिंग को दिया और कैसे मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग में पास हुआ। और ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बस ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हालांकि मैंने अपना रिव्यू अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया है, क्योंकि काफ़ी बच्चों की क्वारी थी, तो मैंने वहाँ पे आपको अपना एक रिव्यू दिया हुआ है, आप उसको सुन सकते हैं। उस टेलीग्राम ग्रुप में लगभग 950 बच्चे हैं। अगर आप अभी तक उससे नहीं जुड़े हुए हैं तो आप लोग जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर जो 950 बच्चे हैं वो सभी के सभी यूपीएससी एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट में सिलेक्टेड बच्चे हैं, तो आप लोग वहाँ पे ज़रूर जुड़ाइएगा। तो रिव्यू की बात की जाए तो सबसे पहले मैं ही कहूँगा कि जो अफ़वाहें फैलाई जा रही हैं कि बहुत ही हार्ड आ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको स्टार्टिंग से बताता जा रहा हूँ कि टाइपिंग जो है आपका पूरे कॉन्फिडेंस का गेम है। अगर आपकी कॉन्फिडेंस अच्छी रही तो आप टाइपिंग को अच्छे से कर ले जाएंगे। मैं बिल्कुल शुरू से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और हो सकता है कि थोड़ी स्पीड कम रहे, क्योंकि चीज़ों को मैं भी सोच रहा हूँ, मैंने कहीं इसको लिखा हुआ नहीं है, क्योंकि मैं भी अभी ट्रैवल ही कर रहा हूँ, अभी मैं घर भी नहीं पहुँचा हुआ हूँ और ये वीडियो आपके लिए शूट कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप कोशिश कीजिएगा कि एज़ सुन एज़ पॉसिबल आप एंट्री ले लीजिएगा, ठीक है। और ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे जो बैग जमा करने की व्यवस्था है, आई थिंक आप सभी के पास बैग होगा, वो बहुत ही बेकार है, ठीक है। क्योंकि बहुत लंबी लाइन लगती है बैग जमा करने में। तो आप एज़ सुन एज़ पॉसिबल अगर पहुँचते हैं वहाँ पे तो लाइन में पहले लगेंगे और अपने बैग को जल्दी जमा कर लेंगे। और इसका फ़ायदा क्या होगा इसके बारे में हम बात करें तो आप जब एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे तो आपको कीबोर्ड जो है पहले अलॉट होगा, ठीक है। और उस समय अगर आपका कीबोर्ड अच्छा नहीं है, आपको लग रहा है कि हार्ड है और बहुत से सारी सीटों पे कीबोर्ड जो है खाली पड़े हुए हैं, तो आप रिक्वेस्ट करके अपने कीबोर्ड को अच्छे से चेंज कर सकते हैं। और अगर आप देर से जाते हैं, ठीक है, तब आपके साथ इशू ये हो जाएगा कि सभी सीटों पे बच्चे बैठे हुए हैं और तब कीबोर्ड रहे ही नहीं चेंज करने के लिए, और आपके पास जो कीबोर्ड आया हो वो ऑलरेडी किसी का चेंज होके आया हुआ हो, ठीक है। और ऐसे मेरे साथ भी हुआ, मैं भी देर से गया, ठीक है, क्योंकि मुझे तो ऐसा जानकारी थी नहीं कि ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। तो मेरा जो कीबोर्ड आया हुआ था मेरे बोर्ड पे था, में जो सिस्टम पे लगा हुआ था, वो ऑलरेडी किसी के द्वारा रिजेक्टेड किया जा चुका था। हालांकि मुझे वो कीबोर्ड अच्छा लगा और मेरी स्पीड पासिंग वाली आ गई, ठीक है। आप लोग कमेंट करेंगे तो लाजमी है कि मेरी स्पीड कितनी रही। तो मेरी स्पीड 40 रही इंग्लिश की और 33 रही हिंदी की, ठीक है। और घर पे भी मेरी स्पीड लगभग यही रहती थी, ठीक है। अब कुछ मंत्र के बारे में बात करेंगे कि कौन से मंत्र हैं जो आपको एग्ज़ाम में पास करवा सकते हैं। देखिए, उन सब चक्कर में मत फंसिए कि कौन सा स्पीड काउंट हो रहा है, मेथड 1 मेथड 2, इन सब चक्कर में मत फंसिए। इस समय आपको बस फोकस करना है एग्जामिनेशन हॉल में क्या करना है आपके ऊपर। तो मेरा पहला मंत्र था, अपनी स्ट्रेटजी पहले से ही बना के जाइए। जी हाँ, आप पहले से डिसाइड करके जाइए कि आपको अंदर क्या करना है, कैसे आपको टाइपिंग स्टार्ट करनी है, कैसे क्या करना है। पहले से आपके माइंड में सारी चीज़ें होनी चाहिए और आपका कॉन्फिडेंस पूरा ऐसा होना चाहिए कि अगर मैं घर पे कर लेता हूँ तो वहाँ भी कर लूँगा, ठीक है। मुझसे कुछ लोगों ने कहा कि मेरी पहली बार टाइपिंग थी। जी हाँ, मैंने पहली बार टाइपिंग दिया हूँ। तो कुछ लोगों ने कहा कि आपके हाथ काँपेंगे, तो मैंने तब भी कहा था कि मेरे हाथ नहीं काँपेंगे, क्योंकि पिछले 4 महीने से मैं टाइपिंग की तैयारी कर रहा हूँ। हालांकि बीच में छोड़ भी दिया था काफ़ी टाइम तक, क्योंकि स्पीड आ रही थी। तो मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो 50-60 की स्पीड लाना चाह रहे हो, ठीक है। मेरी ख्वाहिश नहीं थी ऐसी कि 50-60 की स्पीड लगाऊँ, तो बीच में छोड़ भी दिया था मैं टाइपिंग। तो आप अगर 4 महीने से प्रैक्टिस कर रहे हैं, 3-4 महीने जो भी है प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको नर्वस नहीं, अगर नहीं हो रहा है, आप परेशान नहीं हो रहे हैं, तो आपके हाथ नहीं काँपेंगे। आप पहले से माइंडसेट बना के जाइए कि मेरा हाथ नहीं काँपेगा, क्योंकि मेरी पहले से ही तैयारी है, ठीक है। तो आप हाथ काँपने से ऐसे बच सकते हैं। बाकी अपना कॉन्फिडेंस पूरा बूस्ट रखिए। हिंदी आपकी ईज़ी आ रही है, कोडेड वर्ड्स नहीं आ रहे हैं, उसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है। आपका अल्ट की जो है, फंक्शन की जो है, ये सारे ऑफ रहने वाले हैं। तो जो भी आपका वर्ड्स आएंगे वो ईजी ही आएंगे, उसमें कोई भी टफ वर्ड नहीं आएगा, ठीक है।
बाकी सेकंड बात की जाए कि कुछ बच्चों के डाउट्स हैं इंग्लिश को लेके, क्योंकि बहुत से बच्चों द्वारा कहा जा रहा है कि इंग्लिश में जो वर्ड्स हैं वो लेंदी आ रहे हैं। ठीक है, तो मेरे में जो सबसे लेंदी वर्ड मुझे लगा, मैं उसको यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप लोग देखिएगा। सेल्फलेसनेस। अब ये अगर वर्ड दिया हुआ है, ठीक है, तो आप लेटर्स गिनेंगे तो लगभग 12 लेटर्स का ये वर्ड दिया हुआ है। और इस वर्ड में क्या कठिनाई है मुझे आप बताइए। लेसनेस मतलब आपके रिदम वाले वर्ड्स हैं, इसको आपको टाइप करने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। और ये 12 वर्ड जो कि आपके 12 लेटर्स जो कि आपके 2 वर्ड बन जा रहे हैं, ठीक है, वो आपके तुरंत टाइप हो जा रहे हैं चुटकियों में। हालांकि मैं कहूँगा कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो आपके डिक्शनरी में नहीं है, ठीक है, वो किसी के नाम हो या फिर कुछ कोई और वर्ड्स हों, आप उनकी स्पेलिंग को नहीं जानते हैं। लेकिन अगर आप लेटर टू लेटर टाइप करने वाले बच्चे हैं तो आपको उन वर्ड्स में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है यूपीएसएल एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, और कुछ बच्चे होते हैं जो ऐसे टाइप करेंगे EXECUTIV, ठीक है, वो एक एक लेटर को देखेंगे, ठीक है। और कुछ होते हैं वो एग्जीक्यूटिव देख लिए तो उसको टाइप कर लेंगे, क्योंकि उनकी इंग्लिश अच्छी होती है, वो सीधे एग्जीक्यूटिव देखे और टाइप कर लिए, स्पेलिंग को नहीं देखते हैं। तो जो स्पेलिंग को नहीं देखते हैं उनके लिए वहाँ पे दिक्कत हो सकती है थोड़ी सी, लेकिन जो स्पेलिंग को देखते हैं पूरे फोकस के साथ करते हैं उनको वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इंग्लिश में आपके लेंदी वर्ड्स की अगर बात की जाए तो वो भी ज़्यादा नहीं है, आपके 10-12 वर्ड्स जो हैं वो लेंदी हैं, और इतने भी लेंदी नहीं है कि आप उसको ना कर पाएँ, ठीक है। बाकी अल्ट कीज का यूज़ ज़्यादा हो रहा है, तो आपको जो प्रैक्टिस का टाइम मिलेगा उसमें आप कोशिश कीजिएगा, अल्ट नहीं सॉरी माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे शिफ्ट जो है, ठीक है, शिफ्ट का जो यूज़ है ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि बार बार को कैपिटल लेटर करना पड़ता है, तो उसकी प्रैक्टिस आप थोड़ा ज़्यादा कर लीजिएगा, ठीक है। और प्रैक्टिस कितना करना है उसके बारे में मैं बता दूँ, आपको लगभग 1.5 घंटा हर एक विद्यार्थी को मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। तो आपको उस 1.5 घंटे में से मैक्सिमम आधे घंटे प्रैक्टिस करना है। मैंने लगभग 20 मिनट के आसपास प्रैक्टिस की हुई थी, क्योंकि मेरा पहले से था कि ज़्यादा प्रैक्टिस करूँगा तो हाथ पहले ही दर्द करने लगेगा, तो मुझे इसका रिस्क नहीं लेना था। क्योंकि अगर घर पे स्पीड आ रही है, हाथ का सामंजस्य अगर बैठ गया तो क्यों ही प्रैक्टिस करना, ठीक है। और वहाँ दिक्कत ये होती है कि अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपके पास कोई मैटर नहीं है, आप जो दिया हुआ है इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं आप उसी को टाइप करते जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में आपको पता भी नहीं चल रहा है कि आपकी स्पीड कितनी आ रही है, तब आपको लगता है हमेशा कि आपकी जो स्पीड है वो कम आ रही है, ठीक है। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि टाइपिंग बहुत ज़्यादा मत कीजिएगा और आराम से कीजिएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको स्पीड लाने की प्रैक्टिस नहीं करनी है, स्पीड तभी लाना है जब आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों को ऐसी समस्याएं आ रही हैं, उनका कहना है कि एग्ज़ाम कब स्टार्ट हो गया उनको पता नहीं चल रहा है। तो ये उनके साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि वो पहले से ही घबराहट हो रहा है, ठीक है, वो पहले से घबरा रहे हैं, टेंशन में रह रहे हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है। आपको ऑलरेडी में बताया जाएगा कि आपकी टाइपिंग शुरू होने वाली है, आप लोग लॉगिन कीजिए और अपने माउस को अपने कीबोर्ड से अपने सिस्टम से दूर कर लीजिए, क्योंकि माउस को टच नहीं करना है वहाँ पे, ठीक है। तो आपके पास एक पेज आएगा जिसमें पूरा सफ़ेद रहेगा, आप उसके बाद स्पेस जब टच करेंगे तो आपका जो भी पैरा है वो दिखाई देने लगेगा, आप उसको टाइप करते जाइए। और स्टार्टिंग के एक लाइन आप जो है बिल्कुल आराम से कीजिएगा, धैर्य के साथ कीजिएगा, बाकी आप आराम से स्पीड लेके चले आएंगे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, घबराना नहीं है, ठीक है। अब घबराहट कैसे दूर करें, नर्वसनेस कैसे दूर करें, उसके लिए क्या स्ट्रेटजी है, तो उसके लिए मेरी जो स्ट्रेटजी थी, पहली बात, ज़्यादा सोचना नहीं है, ठीक है, ज़्यादा सोचना नहीं है। अब ज़्यादा सोचना कैसे कंट्रोल करेंगे, अगर आप शांति से 1 घंटा बैठे रहेंगे तब सोचना आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आप वहाँ पे कोशिश कीजिए अपने बगल वाले का या फिर कुछ हर 10 मिनट में कुछ पूछ लीजिए, ठीक है, ये कुछ भी, ठीक है, कि आपने कोई और एग्ज़ाम दिया था, आपने पेड का एग्ज़ाम दिया था, यूपीपीसीएल के एग्ज़ाम के बारे में मत पूछिएगा, ठीक है, वरना हो सकता है कि आपके मार्क्स उससे कम हो, ठीक है, या फिर आपकी स्पीड उससे कम हो, तो आप यूपीपीसीएल की बात मत कीजिएगा उससे। बाकी अन्य जो भी बातें हैं वो आप 10 मिनट में 5 मिनट में थोड़े बात करते रहेंगे, तो आप जो सोचना पे है इस पर कंट्रोल कर सकते हैं। ये मेरी स्ट्रेटजी थी। हो सकता है कि आप शांत बैठें और आप कुछ सोचना भी रोक लें, तो ये आपके लिए बहुत और भी बेहतर है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आपकी लास्ट में जो है आपकी स्पीड जो है, ये आप इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। स्पीड की जानकारी कैसे प्राप्त करें, तो आपकी जब हिंदी की टाइपिंग हो जाएगी, ठीक है, उसके बाद आपकी इंग्लिश की टाइपिंग होगी, और इन दोनों के बाद आपका एक बार कोड जनरेट होगा। ध्यान दीजिएगा, स्टार्टिंग में जो बार कोड जनरेट होगा
या इस पर जो है आपकी स्पीड नहीं दिखाएगा, ठीक है। जब उसका प्रिंट आउट करने के लिए जब बारकोड जनरेट होगा, ठीक है, जब प्रिंट आउट आएगा आपके पास, तो उस प्रिंट आउट पे हिंदी वाले पे हिंदी की स्पीड और इंग्लिश वाले पे इंग्लिश की स्पीड होगी। स्पीड कैसे देखेंगे, तो स्टार्टिंग के जो 4 डिजिट हैं, ठीक है, ये आपके स्पीड है, नेट स्पीड है, ठीक है, नेट स्पीड ही है वो, ठीक है। और उसके बाद के कुछ लेटर्स जो है 5 लेटर्स जो है आपके टोटल की स्ट्रोक है, और उसके बाद के जो लेटर्स हैं आपके करेक्ट की स्ट्रोक है, ठीक है। इसके बारे में मैंने ग्रुप में अच्छे से एक पोस्ट डाला हुआ है, आप लोग उसको देख सकते हैं, पोस्ट आपको पिन मिल जाएगा, आप लोग उसको देख लेंगे, अच्छे से समझ जाएंगे कैसे स्पीड को कैलकुलेट किया जाए। बाकी हिंदी इंग्लिश के बीच में कितना गैप मिलेगा, तो इट्स टोटली डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। आप हिंदी की टाइपिंग कर लेते हैं, उसके बाद आप जब लॉगिन करेंगे इंग्लिश की जब टाइपिंग आएगी, तो स्टार्ट तभी होगा जब आप स्पेस को टच करेंगे। स्पेस को आप अगर आप 5 मिनट बाद टच करते हैं तो 5 मिनट बाद शुरू होगा। लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि जब आपके बगल वाला स्टार्ट कर दे, उसके 10 सेकंड या 15 सेकंड बाद स्टार्ट कर दीजिएगा। ज़्यादा डिले मत लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा डिले लेंगे और बगल वाला अगर आपका कर लेगा पहले ही, तो हो सकता है कि कुछ आपका रिदम टूट जाए, क्योंकि बाकी कंप्यूटर्स आपके सिस्टम जो बंद हो गए रहेंगे, उनकी टाइपिंग बंद हो गई रहेगी। तो हो सकता है कि आप उसमें नर्वस हो जाए और आपको लगे कि मैं टाइपिंग अच्छा नहीं कर रहा हूँ, या फिर कुछ भी हो सकता है वहाँ पे। तो कोशिश कीजिएगा कि बगल वाला जब कर ले, स्टार्ट कर दे, तो 10 सेकंड बाद अपना स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। तो यही सारी बातें थी। बाकी ये जो सिली क्वेश्चंस हैं, जैसे लेटर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, आप लोगों के क्या ही बताऊँ, ठीक है, ग्रुप में आते रहते हैं। इस समय आपकी पूरा फोकस टाइपिंग पे होना चाहिए, कट ऑफ टाइप के ऊपर नहीं होना चाहिए। मैंने ये समझा कि आपके साथ मुझे शेयर करना चाहिए, मैंने शेयर किया। अगर आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। बाकी ये कहूँगा कि कॉन्फिडेंस का खेल है पूरा आपका टाइपिंग, कॉन्फिडेंस को लूज़ मत कीजिएगा। आपके हाथ कभी नहीं काँपेंगे, अगर आप पहले से ठान के जा रहे हैं तो आपके हाथ नहीं काँपेंगे, ठीक है। मैंने भी ये पहली बार टाइपिंग दी और मेरे हाथ बिल्कुल नहीं काँपे हैं, ठीक है। आखिरकार 4 महीने प्रैक्टिस किया हूँ, उसको 10 मिनट में मुझे समेटना है, और अगर मैं 2 मिनट उसमें से हाथ कँपाने में दे दूँ तो मेरा 4 महीना जो प्रैक्टिस किया हुआ है ये व्यर्थ है, ठीक है। तो इसको अगर यूटिलाइज़ करना है तो आपको 10 मिनट अच्छे से टाइपिंग देना होगा। वीडियो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं बनाई जा पा रही है, इसका कारण यही है कि मैं अभी घर पे नहीं हूँ। बस आप लोग का टाइपिंग अच्छा जाए, यही मेरी विशेष है। और कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। और वहाँ पे पिन मैसेज आप पहले देख लीजिएगा, तब डाउट पूछिएगा। हो सकता है कि पिन मैसेज में आपके डाउट्स ऑलरेडी क्लियर किए जा चुके हों, ठीक है। बाकी डीवी के टाइम मिलते हैं। और अटेंडेंस के बारे में भी बच्चे परेशान हैं। देखिए, मैं इन्हीं क्वेश्चंस को कह रहा हूँ कि ये सिली क्वेश्चंस हैं, इसका कोई मतलब नहीं है। आपका पूरा फोकस इस समय टाइपिंग होना चाहिए। और अटेंडेंस लगभग 90% के आसपास रह रही है। बच्चे एग्ज़ाम में फेल भी हो रहे हैं, और फेल होने का कारण यही है कि वो कॉन्फिडेंस अपना लूज़ कर दे रहे हैं, या फिर वो फोकस नहीं कर पा रहे हैं, इस वजह से वो फेल हो रहे हैं। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंस और फोकस अच्छा बनाए रखते हैं तो आप डेफिनेटली पास होंगे, ये मेरी गारंटी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।